हेलो, मैं हूँ आपका सूदिंग फ्रेंड कॉफ लोजेंज। गला जलन हो, सोरनेस हो या इरिटेशन, मैं आराम से कोटता और धीरे धीरे रिलीफ देता हूँ। नो ड्रामा, नो दर्द, बस कंफर्ट और सूदिंग इफेक्ट। रिलैक्स करो, मैं यहाँ हूँ हेल्प के लिए। ये कोई कैंडी नहीं है, तुम मुझे चबा क्यों रहे हो? इसे डिसॉल्व होने दो, मुझे चबाना नहीं दो, आराम से डिसॉल्व होने दो, तभी मैं अपना काम ठीक से करता हूँ। गला जल रहा है, इरिटेशन हो रही है, कुछ तो रिलीफ चाहिए। लॉजेंज ही मुझे काम करता है। अब सांस लेना आसान हो रहा है, इरिटेशन कम हो रही है। कॉफ लोजेंजेस की वजह से ये है रियल रिलीफ।